निसर्ग संपदर द्वितीय भाग में प्रस्तुत करा पक्षीर नेड़ संपर्क एक प्रामाणिक रूपक पक्षी निजे रही नेड़ तैयारी करे ना पक्षी नेड़ तैयारी करे अंडा देवाई अंडा फुटी छुआ बाहर छुआ को उड़ीबा सिखाए छुआ उड़ीगले पक्षी नेड़ छाड़ी चली जाए अंडा देवा समय आसिले बसा तैयारी करिबा पक्षीर एक सहजात प्रवृत्ति पक्षीर बसा अंडा एवं छुआ को शत्रु किंबा प्राकृतिक विपदरु रक्षा करे जेतेबेले जेउ पक्षीर खाद्य प्रचुर परिमाण रे मिले एवं बसा तैयारी करिबा उपकरण सहजरे मिले सेतेबेले सेही पक्षी बसा तैयारी करे एवं अंडा दिए अधिकांश पक्षी वर्षकु थरे मात्र बसा तैयारी करंती बसार काम सरीगले बसा छाड़ी चली जांती माटी उपरे बसा तैयारी करुथवा पक्षी माने साधारणतः खरा दिने बसा तैयारी करंती गछ उपरे बसा तैयारी करुथवा पक्षी माने बर्षा दिन को पसंद करंती बर्षा दिने प्रचुर खाद्य मिलिथाय पक्षी माने सेमानंकर प्रकृति अनुजाई बसा तैयारी करंती सेथिपई पक्षी मानंकर बसा विभिन्न प्रकार होइथाय बसार एही विविधता प्रकृतिर एक विचित्र अवदान जो पक्षी मानंकर छुआ शीघ्र बढ़ी बसा छाड़ी जाई पारंती से माने अति सरल बसा तैयारी करंती माटीरु खाद्य संग्रह करुथवा पक्षी माने माटी उपरे बसा तैयारी करंती पानीरु खाद्य पाउथवा पक्षी माने पानी रे किंबा पानी पाखरे बसा करंती छुआ बढ़िबाकु अधिक समय लागुथवा पक्षी माने जटिल एवं शक्त बसा तैयारी करंती प्रामाणिक रूपक संबलपुर हीराकुद जलाशय पार्श्ववर्ती अंचल रे देखा जाउथवा छोट छोट पक्षी मानंकर बसा को बार भाग में विभक्त करा जाय छे झुलुथुबा बसा बा हैंगिंग नेस्ट लंबा मुणा भली बसा बा ओब्लॉन्ग पर्स नेस्ट पत्र को जोड़ी तैयारी होइथिबा बसा बा नेस्ट विथ लिप्स अटैच टुगेदर कादुअरे तैयारी बसा बा नेस्ट बिल्ट एंटायरली विथ मड गछ कोरोडर बसा बा नेस्ट इन ट्री होल माटी रे गात खोली करुथुबा बसा बा नेस्ट डॉग ऑन ग्राउंड गछ डाळरे कप भली बसा बा कप शेप्ड नेस्ट ऑन ट्री माटी उपरे कप भली बसा बा कप शेप्ड नेस्ट ऑन ग्राउंड उपरे छात थिबा कप भली बसा बा कप शेप्ड नेस्ट विथ रूफ गोलाकार बसा बा बॉल शेप्ड नेस्ट काठी रे तियारी बसा बा ट्विग नेस्ट एवं माटी को आंचुड़ी करुथवा सरल बसा बा सिंपल स्क्रैप्ड नेस्ट प्राय 15 सेंटीमीटर लंबर बाया चढ़े साधारणतः ताल खजुरी किंबा बमुर इत्यादि गछरे झूला बसा तैयारी करे एथिरे से घास खजुरी बा तालपत्रर तंतु व्यवहार करे ଏହି ପକ୍ଷୀମାନେ ଏକତ୍ରିତ ଭାବେ ଏକ କଲୋନୀରେ ବସା ତିଆରି କରିଥାନ୍ତି କେବଳ ଅଣ୍ଡିରା ପକ୍ଷୀ ବସା ତିଆରି କରେ ମାଈ ପକ୍ଷୀ ତାର ପସନ୍ଦ ମୁତାବକ ବସା ବାଛି ଅଣ୍ଡିରା ପକ୍ଷୀ ପାଖକୁ ଯାଏ ଅଣ୍ଡିରା ପକ୍ଷୀ ଦିନକୁ 500 ଥର ଯିବା ଆସିବା କରି ବସା ତିଆରି କରେ ଓ ସାଧାରଣତଃ 3000-4000 ତନ୍ତୁ ଉପଯୋଗ କରି ଗୋଟିଏ ବସା ତିଆରି କରେ ଏହି ଲମ୍ବାଳିଆ ବସାରେ ଅଣ୍ଡା ଦେବା ପାଇଁ ଏକ ପ୍ରକୋଷ୍ଠ ଥାଏ ଶତ୍ରୁ କବଳରୁ ରକ୍ଷା ପାଇବା ପାଇଁ ବସାର ରାସ୍ତାଟି ତଳ ଆଡ଼କୁ ଥାଏ ଅତି କୁଶଳତାର ସହ ତନ୍ତୁଗୁଡ଼ିକ ବୁଣି ବାୟା ଏହି ଜଟିଳ ବସା ତିଆରି କରେ ବର୍ଷା ପୂର୍ବରୁ ବସାଗୁଡ଼ିକ ତିଆରି ହୋଇଯାଏ ପର୍ପଲ୍ ରମ୍ପ୍ଟ ସନ୍ବାର୍ଡ଼ ବା ଫୁଲଚୁଇ ପକ୍ଷୀର ବସା ମଧ୍ୟ ଗଛରେ ଝୁଲୁଥାଏ 10 ସେଣ୍ଟିମିଟର ଲମ୍ବର ଏହି ପକ୍ଷୀ ବସାର ବାହାର ଅଂଶରେ ଘାସ ତନ୍ତୁ ପତ୍ର କାଗଜ ଆଦି ବ୍ୟବହାର କଲାବେଳେ ବସା ଭିତରେ ଅପେକ୍ଷାକୃତ କୋମଳ ପଦାର୍ଥ ବ୍ୟବହାର କରେ ବସାର ବାହାର ଅଂଶକୁ ତିଆରି କଲାବେଳେ ବୁଢ଼ିଆଣୀ ଜାଲକୁ ଅଠା ଭାବରେ ବ୍ୟବହାର କରେ ମାଇ ପକ୍ଷୀ ଏହି ବସାକୁ 5-7 ଦିନରେ ତିଆରି କରେ ଗୋଟିଏ ବସା ପାଇଁ ପକ୍ଷୀକୁ 1200-1500 ଥର ଥଣ୍ଟରେ ଉପକରଣ ଆଣିବାକୁ ପଡ଼ିଥାଏ ଫେବୃଆରୀରୁ ଜୁନ୍ ମଧ୍ୟରେ ସନ୍ବାର୍ଡ଼ ବସା ତିଆରି କରେ
ଭାରତର ସବୁଠାରୁ ଛୋଟ ପକ୍ଷୀମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଅନ୍ୟତମ ହେଉଛି ଥିକ୍ ବିଲ୍ଡ ଫ୍ଲାୱାର ପେକର। ଏହି ପକ୍ଷୀ ମାର୍ଚ୍ଚରୁ ମେ ମାସ ମଧ୍ୟରେ ଗଛର ଉଚ୍ଚ ସରୁ ଡାଳରେ ଝୁଲନ୍ତା ବସା ତିଆରି କରେ। ବସାର ଉପରିଭାଗ ଗଛପତ୍ରର ତନ୍ତୁ, ସମ୍ବାଳୁଆର ମଳ, ବୁଢ଼ିଆଣୀର ଜାଲ ଆଦିରେ ତିଆରି ହୁଏ। ବସାର ଭିତରପଟେ ତୁଳା ଭଳି କଅଁଳ ପଦାର୍ଥକୁ ଏହି ପକ୍ଷୀ ବ୍ୟବହାର କରେ। ବାହାରୁ ଏହି ବସା କଅଁଳ ଚମଡ଼ାରେ ତିଆରି ମୁଣା ଭଳି ଦିଶେ। ପ୍ରାୟ 13 ସେଣ୍ଟିମିଟର ଲମ୍ବର ପକ୍ଷୀ ପ୍ଲେନ୍ ପ୍ରିନିଆ। ଅଗଷ୍ଟରୁ ନଭେମ୍ବର ମାସ ମଧ୍ୟରେ ଏହି ପକ୍ଷୀମାନେ ବସା ତିଆରି କରନ୍ତି। ବୁଦାଳିଆ ଗଛରେ ମୁଣା ଭଳି ଏହି ବସା ଦିଶେ। ଘାସ ତନ୍ତୁରେ ଏହି ବସାକୁ ତିଆରି କରି ମୁନିଆ ଥଣ୍ଟ ସାହାଯ୍ୟରେ ଗଛର ପତ୍ର ଦେହରେ ତାକୁ ସିଲେଇ କରିଦିଏ। ଏହାଦ୍ୱାରା ପବନରେ ବସା ତଳେ ପଡ଼ିଯାଏ ନାହିଁ। ବସା ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ ଏହି ପକ୍ଷୀକୁ 8ରୁ 10 ଦିନ ଲାଗିଲା ବେଳେ ପକ୍ଷୀ ଏହି ବସାକୁ ମାତ୍ର 25 ଦିନ ଯାଏଁ ବ୍ୟବହାର କରେ। ଆସିପ୍ରିନିଆ 13 ସେଣ୍ଟିମିଟର ଲମ୍ବର ଏକ ପକ୍ଷୀ ବଡ଼ ପତ୍ର ଥିବା ବୁଦାଳିଆ ଗଛରେ ବସା ତିଆରି କରେ। ପତ୍ରକୁ ମୋଡ଼ି ଏହି ପକ୍ଷୀ ଘାସ ତନ୍ତୁରେ ସିଲେଇ କରିଦିଏ। ଏହାପରେ ପତଳା ଘାସ ତନ୍ତୁରେ ତା ଭିତରେ ବସା ତିଆରି କରେ। ଜୁଲାଇରୁ ଅକ୍ଟୋବର ମଧ୍ୟରେ ଏହି ପକ୍ଷୀ ବସା ତିଆରି କରେ। ସେହିଭଳି ଆଉ ଏକ ପକ୍ଷୀ ହେଲା ଟେଲର ବାର୍ଡ। ଏହି କୁଶଳୀ ପକ୍ଷୀ ଏକ ବା ଏକାଧିକ ପତ୍ରକୁ ଦର୍ଜି ଭଳି ସିଲେଇ କରି ଘାସ ତନ୍ତୁରେ ବସା ତିଆରି କରେ। ଜୁଲାଇରୁ ଅକ୍ଟୋବର ମଧ୍ୟରେ କେବଳ ଅଣ୍ଡିରା ପକ୍ଷୀ ହିଁ ବସା ତିଆରି କରେ। ମାଟି କାଦୁଅରେ ବସା ତିଆରି କରୁଥିବା ପକ୍ଷୀ ହେଲା ଷ୍ଟିକ୍ ଥ୍ରୋଟେଡ୍ ସେଲୋ। ପାଣି ପାଖରେ ଏମାନେ ବର୍ଷସାରା ବସା ତିଆରି କରୁଥାନ୍ତି। ଗୋଟିଏ ଜାଗାରେ ଅନେକଗୁଡ଼ିଏ ବସା ତିଆରି କରି ଏମାନେ କଲୋନୀରେ ରହନ୍ତି। ପକ୍ଷୀର ଲମ୍ବ ହେଉଛି 12 ସେଣ୍ଟିମିଟର। ଏହି ପକ୍ଷୀ ଅନବରତ ଉଡ଼ି ବୁଲୁଥାଏ। ବସାକୁ ଏହି ପକ୍ଷୀ ମାସଟିଏ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରେ। କପର ସ୍ମିଥ୍ ବାର୍ବେଟ୍ ପ୍ରାୟ 17 ସେଣ୍ଟିମିଟରର ପକ୍ଷୀଟିଏ। ଏହି ପକ୍ଷୀ ଶୁଖା ଗଛ ଡାଳକୁ ନିଜ ଥଣ୍ଟରେ ବଢ଼େଇ ଭଳି କଣା କରି ବସା ତିଆରି କରେ। ବସା ତିଆରି କରିବାକୁ ତାକୁ 15ରୁ 16 ଦିନ ସମୟ ଲାଗେ। ଏହି ପକ୍ଷୀ ମାର୍ଚ୍ଚରୁ ମେ ମାସ ମଧ୍ୟରେ ବସା ତିଆରି କରେ। ଗଛର ପ୍ରାକୃତିକ କୋରଡ଼ରେ ବସା ତିଆରି କରେ ଭରତୀୟା ପକ୍ଷୀ ବା ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ରୋଲର୍। ଏହି ପକ୍ଷୀର ଲମ୍ବ 31 ସେଣ୍ଟିମିଟର। କୋରଡ଼ ଭିତରେ ଅଣ୍ଡା ଦେବା ସ୍ଥାନରେ ସେ କୋମଳ ଉପକରଣ ବ୍ୟବହାର କରେ।
मार्च रु मे मास मध्यरे गछर उच्च स्थान रे थिबा कोरोडरे एही बसा तयारी होए। एही पक्षी बसा को मात्र 35 दिन व्यवहार करे। ठिनठिनी चढ़ई बा स्मॉल बी ईटर 21 सेंटीमीटर लंबर एक पक्षी माटी रे 1 मीटर लंबर एक टनेल करी से बसा तैयारी करे। तार मुनिया थंटरे से माटी को खोली पकाए। टनेल शेषरे थाए तार अंडा प्रकोष्ठ। मार्च रु मे मास मध्यरे से बसा तैयारी करे। मात्र 35 रु 40 दिन से एही बसा को व्यवहार करे। गछरे ओहळीथिबा पतळा डाळरे कप भळी बसा तयारी करे एशियन पाराडाइज फ्लाइकेचर। एही बसा को उभय माई ओ अंडिरा चढ़ई मिळीमिसी तयारी करंती। वर्षा आरंभरे एही पक्षी माने बसा तयारी आरंभ करंती। एथिरे पतळा घास तंतु बुढियाणी जाल अंडा खोळपा व्यवहार करंती। बसार ऊपर पाख खोला थिबारु पक्षी निजे ता उपरे बसी छुआंकु खरा वर्षारु रक्षा करे। से मात्र 25 दिन एही बसा को व्यवहार करे। माई पक्षीर लंब 20 सेंटीमीटर ओ अंडीरा पक्षीर पुच्छ सह लंब 45 रु 50 सेंटीमीटर। स्मॉल मिनिभेटर लंब हेउछि 15 सेंटीमीटर। वर्षा आरंभरे गछर उच्च दुई भाग होइथिबा डाळरे ए पक्षी कप भळी बसा तयारी करे। बसागुडिक घास तंतु ओ बुढियाणी जालरे तयारी हुए। गछर छालीकु बसारे एपरि भावरे लगाइथाय जे ता गछ सहित मिसी जाए। शत्रु तार बसा को सहजरे देखि पारे ना। ए बसा को 20 रु 25 दिन उपयोग करिथाय। माटी उपरे कप भळी बसा तयारी करूथवा 13 सेंटीमीटर लंबर पक्षी हेला आसी क्राउन स्पेरोलार। ए पक्षी मार्च रु मे मास मध्यरे बसा तयारी करे। थंटरे पथर खंड नै से बसा तयारी करे। भितरे सुखिला घास ओ कुटा दे थाए। बसा गुडीकर मुह पूर्व आड़कु थाए। माई पक्षी केवल बसा तयारी करे। से प्राय 20 दिन बसा को व्यवहार करे। इंडियन पिपिट मध्य माटी उपरे बुदा मूलरे कप भली बसा तयारी करे। पंदर सेंटीमीटर लंबर एही पक्षी
सुखिला घास एवं घास तंतुरे बसा तैयारी करे। मार्च रु मे मास मध्यरे एही पक्षी बसा तैयारी करे। मात्र 25 दिन से बसा को व्यवहार करे। माटी उपरे घास बुदारे गात खोली कप भली बसा तैयारी करे कैस्ट्रेट लार्क। एथिरे से घास तंतु और पतला चेर व्यवहार करे। चौदह सेंटीमीटर ए पक्षी मार्च रु मे मास मध्यरे बसा तैयारी करी ताकु प्राय 25 दिन व्यवहार करे। रोफर स्टेल्ड फिंच लार्क एक 18 सेंटीमीटर लंबर पक्षी। घास बुदा मूलरे से बसा तैयारी करे। घास कुटारे तैयारी बसा चारियाडे से पत्थर खंड सबु देइथाय। छुआ मानंक मळकु निजे खाई बसा को सफा रखी। यार बसा तैयारी समय कैस्ट्रेट लार्क फली तेरह सेंटीमीटर लंबर पक्षी पाइट बुशचार्ट माटी उपरे कप आकार तैयारी करे। ए पक्षी मध्य घास बुदा मूलरे एपरी भावरे बसा तैयारी करे जे ताहा बाहरु देखा जाए नहीं। घास एवं गछर सरुचेर तार बसार उपकरण। लार्ज पाइट वाकटेल एक 21 सेंटीमीटर लंबर पक्षी। चारियाडे पानी घेर थिबा एक उच्च स्थान रे से कप भली बसा तैयारी करे। घास ओ तंतुरे खरादिने बसा तैयारी हुए। मार्च रु मे मास मध्यरे रेड विंग बुशलार्क माटी उपरे कप भली बसा तैयारी करे। घास और घास तंतुरे तैयारी एही बसा उपरे घासर एक छात थाए। पंद्रह सेंटीमीटर लंबर पक्षी रोफर्स बेलिड वेबलर कंटा बुदा व बाउंश गछ मूलरे बसा तैयारी करे। बाउंश पत्ररे तैयारी एही बसा बॉल परी गोल दिसे। एप्रिल मे मासरे तैयारी करुथवा एही बसा को पक्षी मात्र 25-30 दिन व्यवहार करे। आमर कार्यक्रम प्रस्तुतकारी दल मास मास धरी पक्षी मानंकु खोजी नीड़र चित्र उत्तोलन करुथिले। पक्षीर नीड़ खोजिबा खूब कष्टकर व्यापार। रेड मुनियार बसा बण तुलसी जंगल मध्यरे बुदा भितरे थाए। एहा माटीरु प्राय अध मीटर उच्चरे थाए। बसागुड़िक गोलाकार एवं सुखा घास ओ पुआळरे तयार।
यार भीतर अंशरे पक्षी घास फूल परी कौल उपकरण देता है। स्पॉटेड मुनियार बसा मध्य समान प्रकार हेले एहा 5-10 फुट उच्चरे थाए। एही पक्षी माने अक्टोबर रु डिसेंबर मास मध्य रे बसा तयारी करंते। बगो ओ पाणिकुआ बा इग्रेट एवं कॉर्मोरेंट वर्षा पूर्वरु झंकाळिया गछ उपरे बसा तयारी करंते। एथिरे लंबा लंबा काठी ओ कुटा व्यवहार करंते। बगर लंब प्राय 63 सेंटीमीटर एवं पाणिकुआर लंब 51 सेंटीमीटर। एक पक्षी माने दलबद्ध भावे बसा तयारी करंते। पानी भितरे रहुथवा पक्षी मुरहेन रा लंब 32 सेंटीमीटर। बग भली काठी कुटा दे से पानी उपरे तार बसा तयारी करे। यार बसा तयारी करिबा सठिक समय किछि नै। तीस सेंटीमीटर लंबर पक्षी लिटिल टॉर्न जलाशय पाखरे माटी उपरे से बसा तयारी करे। एह बसा खूब सरल, माटी को टिके सफा करे एह पक्षी अंडा दिए। एप्रिल मे मासरे से एही बसा तयारी करे। बसा चारि पाखरे गेंडा सामुकार खोळ आनी रखिथाय। अंडा फुटिला मात्र के छुआ माने बसा छाड़ी चली जाते। टर्न रो बसा पाखरे बसा करे ब्लैक विंग्स टिल्ट। माटी उपरे ए बसा गुड़िक अति सरल। स्टिल्टर लंब 25 सेंटीमीटर, तार गोड़र लंब मध्य 25 सेंटीमीटर। पाखरे पाखरे बसा करिथिबारु विपद आशंका करि टर्न स्टिल्ट को आक्रमण करे। सही पाखरे बसा करे लिटिल रिंग फ्लोवर 17 सेंटीमीटर रो एही पक्षी माटी उपरे बसा करे। बसा गुड़ी को जाना पड़े ना, माटी को टिके सफा करी से माने अंडा दियो। अंडा रु छुआ फुटिला क्षणी बसा छाड़ी पलांती। ओरिएंटल प्रेटिन कोल रो लंब 24 सेंटीमीटर। एही पक्षी प्लोभर भली एप्रिल मे मासरे माटी उपरे बसा करे। एही पक्षी दलबद्ध भावे अंडा दिए। छुआ फुटिला क्षणी बसा छाड़ी चली जाए।
स्मॉल प्रेटिनकोल रो लंब 17 सेंटीमीटर या ओरिएंटल प्रेटिनकोल परी बसा तैयारी करे। ठेई बा रेड वाल्टेड लेफ्ट विंग रा लंबा 33 सेंटीमीटर। से मध्य माटी ऊपर सरल बसाटिए करे। अंडा गड़ी न जीवा पाई बसा चारि पाखरे छोटो छोटो पत्थर खंड दे था। शत्रु को डरेबा पाई उच्च स्वर रे चित्कार करे। मार्च रु मे मास भितरे से बसा तैयारी करे। प्रवृत्ति हेले कौन हेला? पक्षीर बसारे रहिछि अनेक सृजनशीलता। पक्षीर नीड़ तार जीवन और चलनी विषय रे अनेक कथा जानिबा। मनुष्यर विभिन्न कार्यकलाप पक्षी मानंकर वंशलोप पाइबार कारण होइ पड़ुछि। लोक संख्या बढ़िबा संगे संगे घर और बसती बढ़िबारे लागिछि। जालेणी पाई हो बा आसबाब पत्र पाई हो, घर तयारी पाई हो बा कृषि किंबा कलकारखाना पाई हो, मनुष्य जंगल काटिबारे लागिछि। पक्षी माने अंडा देबा पाई बा बसा तयारी करिबा पाई निरापद जागा पाउ नाहंती। कृषि पाई अनेक अंचल रे निया लगाई देबारु पक्षी मानंकर बसा किंबा अंडा चली जाउछे। आहुरी मध्य चाष जमी रे सार एवं कीटनाशक औषध से मानंकर मृत्युर कारण हेउछे। कलकारखाना किंबा जानवाहन रु बाहरुथुबा धुआ पक्षी मानंक पई दुर्बिसह होइ पडुछे। आम घरबाड़ी रे विभिन्न छोट पक्षी बसा तयारी करुछंती। छोट पिलांकु ता प्रति आग्रह सृष्टि करिबा संगे संगे तार सुरक्षा पई उपदेश दिया जाय पारे। प्रकृतिर सृष्टि रे पक्षीर मध्य बंचिबार समान अधिकार अछि। सेथि पई मनुष्य को ही संयत हेबाकु पड़िबो।